अदरक का रस तकरीबन 5 चम्मच के करीब, इतना ही तुलसी का रस और इतना ही कच्ची हल्दी का रस। अब इसमें 10 ग्राम काली मिर्च का पाउडर और 10 ग्राम पीपली, जिसे लॉन्ग पेपर कहते हैं, पीस कर वो भी आप डाल दो। अब 50 ग्राम देसी गुड़ के अंदर इन सब चीजों को डालकर छोटी छोटी इनकी गोलियां बनाकर रख लीजिए। मौसम बदलने पर खास तौर पर बच्चों में होने वाले सर्दी, खांसी, जुकाम या फिर कुछ लोगों में धूल मिट्टी की एलर्जी के चलते हमेशा जो नजला बना रहता है, खांसी बनी रहती है, नाक बहता रहता है, छींकें आती रहती हैं, वो बस 1 से 2 गोली दिन में 2 से 3 बार मुंह में रखकर धीरे धीरे इन्हें चूसना प्रारंभ कर दे। बहुत ही शानदार लाभ कुछ ही बार के प्रयोग में प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। और एक खास बात और, पित्त उछलने की अवस्था में भी इसे लगातार अगर प्रयोग किया जाए तो उस समस्या को भी जड़ से समाप्त करने की अपने अंदर ये संपूर्ण क्षमता